यार सौरभ भाई, यार मेरे जुकाम है वो बहुत भयंकर। ना यार जा रही, ना खांसी जा रही यार, और जमानी दवाई खा लिया है। हमें बताओ, दुनिया भर की जमाने की दवाई खाई फिर रहे हो। हमारे पास है इसका इलाज। अच्छा पता है, फिर भी नहीं बता रहे तुम्हें। दिन बता दो। दिन में 2-3 बार लौड़े की चुस्की लेनी पड़ेगी। भोसड़ी के बाल गली में टक गया तो पूरा इलाज है जे। चल भोसड़ी के पूरा है। ऐसे कोई दवाई देता है? ऐसी सही हो जाए वो। चल। कर भाड़